कुछ लोग कहते हैं भाग्य बहुत बड़ी चीज होती है, होती होगी। हम तो मिडिल क्लास के लोग हैं, हम भाग्य को मान ही नहीं सकते। अगर हमने भाग्य मान लिया तो हमारे जीवन से एक चीज खत्म हो जाएगी, वो है संघर्ष। और अगर वो खत्म हुई तो हम गए। अब सचिन तेंदुलकर अगर भाग्य माने तो उनका बिगड़ेगा ही क्या? सब कुछ तो मिल चुका है। लेकिन अगर हम मानेंगे तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी।